ना बोलना सीखो, वरना जिंदगी भर लोग तुम्हारा फायदा उठाते रहेंगे। जब तक तुम हर बात पर हाँ कहते रहोगे, लोग तुम्हें पसंद करेंगे। मगर जिस दिन तुमने ना कह दिया, वही लोग तुम्हें बदलने का इल्जाम देने लगेंगे। हर किसी को खुश करने के चक्कर में खुद को मत भूलो। लोग सिर्फ तब तक तुम्हारे साथ होते हैं जब तक तुम उनके मतलब के हो। जिस दिन तुमने अपनी मर्जी की, तुम पर बदल गए का ठप्पा लगा दिया जाएगा। सीखो खुद के लिए खड़े